अगले दिन गिल्ड मास्टर, हमारे पास ज्यादा समय नहीं है। मैं वापस आ गया हूँ। वहां पर एनिमल, तुम सुरक्षित हो। ये कैसे हुआ? हमने घास के मैदानों में दिखाई देने वाले सभी वाइवन को पराजित कर दिया। सही है फेरे, मुझे और कुछ भी महसूस नहीं हुआ। ये सब तो सही है, ऐसा लगता है कि कई के